मैं डॉक्टर आर.डी. प्रसाद, आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। खर्राटा कैसे ठीक करें? खर्राटा लेना एक आम और साधारण समस्या है, लेकिन ये परेशान करने वाली स्थिति है। दुनिया के बहुत सारे लोग खर्राटे की समस्या से परेशान हैं। अगर आप भी खर्राटे से परेशान हैं तो आपको होम्योपैथिक स्टोर से 2 होम्योपैथिक दवाइयाँ लानी है। पहली दवा है नेट्रम सल्फ 6X। इस दवा को 4 गोली करके दिन में 2 बार लेना है। और दूसरी जो दवा है वो दवा है ओपियम 200। इस दवा को केवल 5 बूंद शाम के समय